नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल एक ऑनलाइन पॉइंट में। दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोगों को डीओ टाइपिंग का डेमो दिखाने वाले हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, और कुछ इंपॉर्टेंट मैसेज देने वाले हैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से डीओ टाइपिंग एग्ज़ाम के लिए। तो सो फ्रेंड्स, आप लोग वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, तो आप वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। इससे पहले हम आपको बता दें फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोगों को पता है कि आपके डाटा एंट्री ऑपरेटर का सीवीटी एग्ज़ाम चल रहा है। जी हाँ फ्रेंड्स, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आप लोगों का चल रहा है, और हमने इससे पहले कंप्यूटर रिलेटिव बहुत सारे क्वेश्चंस भी आप लोगों को प्रोवाइड किए हैं, एमसीक्यूज प्रोवाइड किए हैं, और प्रैक्टिस सेट भी आप लोगों को कल प्रोवाइड किया था, जो कि आपके एग्ज़ाम में बहुत हेल्पफुल साबित हो सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो आपके प्रैक्टिस सेट पर ही आने वाला है, तो मैंने इससे पहले सोचा आप लोगों को टाइपिंग के डेमो के बारे में दिखा देते हैं, क्योंकि आप लोगों को पता है कि आपके सीवीटी एग्ज़ाम के बाद आपका टाइपिंग एग्ज़ाम लिया जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो हमें निशांत कुमार तिवारी जी ने प्रोवाइड किया है, और जो कि उन्होंने टाइपिंग करके दिखाई हुई है, मुझे भेजा है, और वो भी आपके डाटा एंट्री ऑपरेटर के कैंडिडेट ही हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, निशांत कुमार तिवारी जी। और आप लोग देख पा रहे हैं कि 110 वर्ड पर मिनट उनकी जो स्पीड है, यहाँ पर 110 वर्ड पर मिनट गई है, 110, और साथ में 100% एक्यूरेसी के साथ उन्होंने टाइपिंग एग्ज़ाम दिया, माफ़ कीजिएगा, टाइपिंग की है। तो वो मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं, और ये बहुत ही जल्द हमारे चैनल पर आके आप लोगों को टाइपिंग का टिप्स एंड ट्रिक्स देने वाले हैं कि कैसे इन्होंने अपनी इतनी स्पीड ग्रो की है, इतनी ज़्यादा स्पीड ग्रो की है, साथ में 100% एक्यूरेसी के साथ ये टाइपिंग करते हैं। और फ्रेंड्स, हम आपको बता दें कि आपको इस वीडियो के माध्यम से मैं ये मैसेज भी देने वाला हूं कि आपका टाइपिंग एग्ज़ाम आप बिल्कुल हल्के में मत लीजिएगा, क्योंकि आपका टाइपिंग एग्ज़ाम बहुत ही ज़्यादा टफ होने वाला है। ठीक, तो टाइपिंग जिनका रिटर्न एग्ज़ाम हो गया है वो टाइपिंग एग्ज़ाम पर फोकस करें, फुल फोकस करें, और जिनका अभी रिटर्न एग्ज़ाम, माफ़ कीजिएगा, सीवीटी की बात कर रहा हूं मैं, जिनका सीवीटी एग्ज़ाम हो गया है डाटा एंट्री ऑपरेटर का, वो टाइपिंग एग्ज़ाम पर फोकस करें। ठीक, और जिनका अभी नहीं हुआ है सीवीटी एग्ज़ाम, वो सीवीटी एग्ज़ाम पर ही फोकस करें। जब सीवीटी एग्ज़ाम आप पास कर लोगे तब फिर टाइपिंग एग्ज़ाम पर आप फोकस कीजिएगा, यानी कि जब सीवीटी एग्ज़ाम दे दोगे तब। ठीक, अभी फ़िलहाल आप सीवीटी के बारे में सोचिए, लेकिन जिनका सीवीटी हो गया है वो टाइपिंग पर पूरा का पूरा फोकस करें, क्योंकि फ्रेंड्स आपका टाइपिंग बहुत ही ज़्यादा टफ होने वाला है। इसको आप बिल्कुल हल्के में मत लीजिएगा, आप इस वीडियो को देखने के बाद समझ जाएंगे, ठीक, कि आपका टाइपिंग कितना टफ होने वाला है। तो निशांत कुमार तिवारी जी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद कि वो हमारे चैनल पर आएंगे और आप लोगों को ये सारे का सारा अपना एक्सपीरियंस से आप लोगों के साथ शेयर करेंगे, कैसे उन्होंने टाइपिंग स्पीड इतना ज़्यादा ग्रो किया और कैसे 100% एक्यूरेसी के साथ करते हैं। तो फिलहाल आप लोगों को पता होगा कि आपके डाटा एंट्री ऑपरेटर का जो एग्ज़ाम होने वाला है, और माफ़ कीजिएगा, जो टाइपिंग एग्ज़ाम होने वाला है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिया जाएगा। तो वहाँ पर बोला गया था कि प्रत्येक जो आपका टाइपिंग एग्ज़ाम होगा, प्रत्येक एग्ज़ाम 10-10 मिनट का लिया जाएगा, यानी कि 10 मिनट हिंदी का होगा, 10 मिनट अंग्रेजी का होगा। तो फिलहाल इन्होंने अभी अंग्रेजी के बारे में मुझे डेमो दिया है, इंग्लिश का भी हम आप लोगों के साथ डेमो से शेयर करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, आप लोगों को वो डेमो दिखाते हैं टाइपिंग एग्ज़ाम का। ठीक, और आपको हम आगे भी टाइपिंग एग्ज़ाम से जुड़े इस तरह से वीडियो लाते रहेंगे, और आप लोगों को मोटिवेट करते रहेंगे, साथ में टिप्स एंड ट्रिक्स भी टाइपिंग एग्ज़ाम के देते रहेंगे। तो ये मेरा पहला वीडियो है, और आगे चल के मैं सारी जानकारी आपको देता रहूँगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जानकारी आपको अगर अच्छी लगती है इस
चैनल की, तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ।